लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। राजस्थान में अगले 48 घंटों में भारी बारिश, बीसलपुर बांध पर बने ये हालात। जयपुर राजस्थान में 2 दिनों से जारी प्री मानसून का सिलसिला आज भी जारी रहा, जिसके कारण समूचे प्रदेश में कहीं तेज तो कहीं हल्की वर्षा हुई। वर्षा के कारण प्रदेश का तापमान गिरने से लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिली है। वहीं बीसलपुर बांध पर विशेष सतर्कता बरतने के निर्देश जारी किए गए हैं। मौसम विभाग ने प्रदेश में बने चक्रवात के कारण आगामी 48 घंटों में तेज बारिश होने की संभावना व्यक्त की है। राजधानी जयपुर में कल रात से कहीं तेज तो कहीं हल्की वर्षा का दौर जारी रहा। हालांकि दिन में बादल छाए रहे, जिसके कारण उमस से लोग परेशान रहे। झालावाड़ में आज दिन में वर्षा के साथ आकाशीय बिजली गिरने से खेत में काम कर रहा एक दंपति घायल हो गया, जिसे स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है। रेलवे ने लॉन्च किया ऑनलाइन पूछताछ केंद्र, पूरी जानकारी ऑनलाइन मिलेगी। मौसम विभाग की आगामी 48 घंटे में भारी वर्षा की चेतावनी के मद्देनजर अजमेर प्रशासन ने जिले के केकअड्डी के समीप बीसलपुर बांध पर 24 घंटे निगरानी के साथ ही नियंत्रण कक्ष स्थापित किया है। जिला प्रशासन ने बांध की ओर डाई नदी पर देवलिया बनास त्रिवेणी संगम की ओर से पानी की आवक की संभावनाओं को देखते हुए पूरी चौकसी बरतने के निर्देश दिए हैं। गोरखपुर में 36 इंच के दूल्हा को आखिरकार मिल गई हमसफर। दिल्ली में भी भारी बारिश की संभावना। दक्षिण पश्चिम मानसून गुरुवार को राजधानी दिल्ली पहुंच गया और इसकी वजह से राजधानी के कई इलाकों में जोरदार बारिश होने से लोगों को पिछले कई दिनों से जारी तेज गर्मी से राहत मिली। अब गन्ने के रुपए से बनेगा पेट्रोल, आपका वाहन चलेगा सस्ता, किसानों की होगी चांदी। पूर्वी दिल्ली नगर निगम के अनुसार जल भराव की स्थिति पूर्वी विनोद नगर, अशाएक नगर और खजूरी खास पुलिस स्टेशन में देखने को मिली। भारी बारिश की वजह से प्रीतविहार और शाहदरा में पेड़ गिरने की घटनाओं की सूचना है। मौसम विभाग ने राजधानी में शुक्रवार को भारी बारिश होने का अनुमान व्यक्त किया है। अधिकतम और न्यूनतम तापमान 36 डिग्री तथा 24 डिग्री रहने का अनुमान है।